नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम रतन के गुप्ता है और इस वीडियो में हम बात करेंगे उस योग मुद्रा के बारे में जिसके रेगुलर अभ्यास करने से जो ड्राई कफ की प्रॉब्लम है, खांसी की प्रॉब्लम है, उसमें बहुत आराम मिलता है। दोस्तों, अगर लगातार आपको खांसी बनी रहे तो आप एक काम जरूर करा करें। आप नमक का गर्म पानी कर लें, उसके गरारे करा करें। सुबह दोपहर शाम 3-4 बार आप नमक के पानी से गरारे करिए तो आपका जो थ्रोट इन्फेक्शन है, ड्राई कफ है, उस पर काफी आराम मिलेगा। साथ में एक स्पेसिफिक मुद्रा है ड्राई कफ के लिए, सूखी खांसी के लिए, उसका भी रेगुलर अभ्यास करें। कैसे करते हैं इस मुद्रा का अभ्यास? आपकी जो रिंग फिंगर है, अनामिका उंगली है, उसको अंगूठे की रूट में लगाएं इस तरीके से। ये सूर्य मुद्रा कहते हैं इसे। और उसके बाद आपकी लिटिल फिंगर और आपकी मिडिल फिंगर के जो टिप है इस तरीके से मिला लीजिए। लिटिल फिंगर और मिडिल फिंगर के टिप मिला लीजिए अंगूठे से, और नीचे आपकी जो रिंग फिंगर है वो मुड़ी रहे। आपकी इंडेक्स फिंगर बिल्कुल सीधी रहे। ये मुद्रा स्पेसिफिक मुद्रा है फॉर ड्राई कफ। दोनों हाथों से इस मुद्रा का अभ्यास करें। 5-10 मिनट 3 बार करिए, सुबह दोपहर शाम रेगुलर अभ्यास करिए तो आप देखेंगे आपकी जो ड्राई कफ की प्रॉब्लम है, अक्सर सर्दी के मौसम में खास तौर पे जो है, अक्सर लोगों को खांसी की समस्या हो जाती है, ड्राई कफ की समस्या हो जाती है, थ्रोट इन्फेक्शन हो जाता है। तो इन सब समस्याओं में गर्म पानी के गरारे करें और स्पेसिफिक मुद्रा का अभ्यास करें। मुद्रा एक बार समझ लें, सूर्य मुद्रा लगाएं, यानी कि आपकी जो रिंग फिंगर है अंगूठे से रूट में लगाइए, आपकी लिटिल फिंगर और मिडिल फिंगर को अंगूठे के टिप से लगाइए और इंडेक्स सीधे रखिए, लाइक दिस। तो इन मुद्राओं का अभ्यास करिए, गर्म पानी से गरारे करिए नमक के पानी से। आप देखेंगे आपकी जो ड्राई कफ की प्रॉब्लम है, खांसी की प्रॉब्लम है, काफी हद तक ठीक हो जाएगी। इस वीडियो में बस इतना ही। उम्मीद है वीडियो पसंद आया होगा। पसंद आया तो लोगों के साथ शेयर करें। आगे की इन्फॉर्मेशन के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल बटन को प्रेस करें। सुखी रहें, निरोगी रहें, इसी कामना के साथ नमस्कार।